तो हम लोग आज पुनः प्राथमिक विद्यालय दूसरा प्रथम के इस लाइब्रेरी प्रांगण में उपस्थित हैं और आप देख रहे हैं कि बच्चों के एक समूह ने एक अलग तरह का डिस्प्ले बनाया है जिसमें कुछ जानवर दिखाई पड़ रहे हैं। तो मैं जानना चाहता हूँ आपसे कि डिस्प्ले किस विषय पर आधारित है? चिड़ियाघर। अच्छा, ये चिड़ियाघर की थीम पर आपने बनाया है। तो क्या आप लोगों ने कोई पुस्तक भी पढ़ी है? हाँ, यहाँ एक पुस्तक दिख रही है, चिड़ियाघर की सैर, बहुत बढ़िया है। तो आइए कुछ और चीजें देखते हैं। मुझे यहाँ पे एक शेर की चिट्ठी दिखाई पड़ रही, शेर को चिट्ठी, इसको लिखा अनमोल यादव ने। अनमोल यादव कहाँ है? हाँ, अनमोल जी आप बताइए कि आपने शेर को चिट्ठी में क्या लिखा है? लिखा, शेर साहब आप तो जंगल के राजा। हाँ, जंगल के राजा हैं। शेर साहब आप तो जंगल के राजा, फिर भी आप पिंजरे के अंदर, क्या पिंजरे में आपको अच्छा लगता है? अच्छा, ये देखिए शेर यहाँ बने हुए हैं और शेर राजा एक पिंजरे के अंदर भी बंद है और एक ये बाघ भी है, ये भी पिंजरे के अंदर बंद है। ये सब बच्चों ने अपनी कल्पना से और बिल्कुल कम से कम खर्चे में वस्तुओं को बनाया है। तो ये चिट्ठी इन्होंने शेर को लिखी है। ऐसे ही पत्र ये मगरमच्छ को और ये बंदर यहाँ पे लटके हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पर एक जिराफ भी मुझे पिंजरे के अंदर बंद लगता है, यहाँ बना हुआ है कुछ ऐसा जिराफ के जैसा। और यहाँ एक छोटा सा तालाब भी है और इसमें कुछ जलीय जंतु भी दिख रहे हैं और कुछ चिड़िया वगैरह हैं और मछलियाँ भी हैं। तो यहाँ पर हम लोगों ने देखा कि बच्चों ने कविता भी रखी है लिखी हुई, जिज्ञासा प्रजापति की। तो जिज्ञासा, क्या आपने कोई गीत लिखा है? यस सर। क्या गीत है? मैंने देखा एक चिड़ियाघर। अच्छा, तो उस गीत को आप हम लोगों को सुनाना चाहेंगे? यस सर। चलिए हम सभी लोग इन बच्चों का गीत सुनते हैं। मैंने देखा एक चिड़ियाघर, मैंने देखा एक चिड़ियाघर, डाल पे बैठे हुक्कू बंदर, डाल पे बैठे हुक्कू बंदर, उछल कूद कर शोर मचाते, उछल कूद कर शोर मचाते, सब लोगों का मन बहलाते, सब लोगों का मन बहलाते। मैंने देखा एक चिड़ियाघर, मैंने देखा एक चिड़ियाघर, शेर एक पिंजरे के अंदर, शेर एक पिंजरे के अंदर, जो जंगल का राजा कहलाता, जो जंगल का राजा कहलाता, बंद हुआ कैसे पछताता, बंद हुआ कैसे पछताता। मैंने देखा एक चिड़ियाघर, मैंने देखा एक चिड़ियाघर, कई सांप और मोटे अजगर, कई सांप और मोटे अजगर, जिन्हें देख लगता कितना डर, जिन्हें देख कर लगता कितना डर, आज पड़े शीशे के अंदर, आज पड़े शीशे के अंदर। बहुत सुंदर गीत लिखा आपने, मैंने देखा एक चिड़ियाघर। यहाँ पर मुझे एक रचना दिख रही है, मेरे सपने का चिड़ियाघर। क्या आपने सपने में चिड़ियाघर देखा है? यस। किसने लिखी है रचना? सर। क्या नाम है आपका? मुस्कान। मुस्कान। तो मुस्कान, आपने सपने में क्या देखा? सर, जिराफ देखा, शेर देखा। अच्छा, क्या आपने सचमुच में जिराफ देखा है? सर। और शेर? सर। अच्छा, आप चिड़ियाघर अभी नहीं गए हैं। अच्छा, सपने में आपने कुछ चीज़ें देखी हैं। तो पुस्तकें पढ़ के आपको कैसा लग रहा है? अच्छा। और चिड़ियाघर के बारे में कैसी जानकारियाँ मिली आपको? बहुत चीज़ें आपने देखी और समझी। चलिए, ढेर सारी शुभकामनाएं आप लोगों के लिए है कि आप लोग जल्दी ही चिड़ियाघर घूमने जाएं और वहाँ ढेर सारे पशुओं को देखें। और लाइब्रेरी का सबसे बड़ा मज़ा यही है कि जो चीज़ें हम लोग नहीं देख पाते हैं वो भी लाइब्रेरियाँ हमको दिखा देती हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।